मेरे से बहुत सारे लोग पूछते हैं कि मेरे पिताजी कराटे लेते हैं या फिर मेरी मदर कराटे लेते हैं, क्या ये जानलेवा है? तो मेरा जवाब होगा यस। और इसके लिए सबसे अच्छा ट्रीटमेंट ये है कि आप अपने घर पे जो भी कराटे लेते हैं उनका वेट घटवाएं किसी तरीके से। सो रिड्यूसिंग वेट वुड हेल्प इन डिक्रीजिंग स्नोरिंग अ लॉट।